أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفر الله صدق الله العلی العظیم صلوات بر محمد اللهم صل على محمد وآل محمد جی حکم زیادہ نے جو پورے کرنے محال نے میں ایک دوست ہوں کچھ کہہ گئے نے اے کچھ ہے بہرحال اصل حکم نہیں اصل عرض ہے وے جی ہاں میں 12 بجے پڑھنا سی یہ ہوئے عرض عرض یہ ہے کہ میں 12 تو 1 پڑھنا سی دوجی عرض یہ ہے کہ میں پھر وہ بیٹھا رہا اگے رولا پیا سی جی بابا نے فرمایا ادھر رولا پی جانا نہیں انہیں پڑھنا انہیں پڑھنا ہوں تو میں پڑھنا ہوں تو میں پڑھنا 12 تو 1 میرا ٹائم سی پشاور میں جانا ہے تو وہ 1:10 ہو گیا میں کھڑا ہوا ہوں جی میرے اندر سوڑی تھوڑے اندر تو نہیں پکی گل ہے جی تو یہ گل صحیح ہے یہ سارے معاملات اندر طے ہونے چاہیے رات میں ایک میٹنگ ساری ہوئی ہے ساگ کریم کی اتنے بھی ترلا منت کیتا ہے اس معاملے میں کہ ٹائم مقرر کر لو کوشش کرو جا کے رولا نہ پو بانی نال طے کر لو ٹائم ضرور طے کر لو فیس طے کرو پاوے نہ کرو وہ تو بہتر ہے نہ کرو یہ بھی گل ہوئی بہتر نہ کرو لیکن ٹائم ضرور طے کر لو تاکہ اتنے رولا نہ پو مینوں 12 تو 1 پڑھنا سی میں اشارہ پوچھا میں کہ پکی انہیں کہ پکی 12 تو 1 اگر ہیلیکاپٹر تو جی میں 2 مجلساں مہینے دیا جڑا بندہ نہیں پیسے دے سکتا انہوں واسطے متفق کی نے اگر کوئی ہوئے تو میں دسیا مہینے دیا 2 مجلساں میں شاہ صاحب نے آخیا جتھے کوئی بندہ نہ پیسے دے سکتا ہوئے مہینے دیا 2 مجلساں وہ کرایہ تیل دے پیسے بھی لینے حرام ہے قرآن میرے سامنے 2 مجلساں مہینے دیا ہاں جی میری یار سن لو جی میں عرض کیتا 1 لاکھ روپیے کا میں اعلان لاہور کر کے آیا شاہ صاحب موجود نے شہدا واسطے جڑے لاہور کے شہدا نے اتوں مجھے فون آ گیا شاہ جی اس حالت مجھے حیران ہو گیا ایک بندے کی میں ڈیوٹی لائی دسیا جی کتنے پیسے دئیے کوئی خدمت کریے کسی کے گھر جا کے انہوں نے مجھے دسیا بھی 1 جی نہیں بچیا 1 بچی بچی ہے پورے خاندان چوں تو وہ گود 1.5 سال کا بچا تو لتان تو معذور ہو گئی جڑی 1 بچی ہے وہ بچی دے گود 1.5 سال کا بچہ ہے تو لتان تو معذور ہو گئی ہے کی دسیے کس کرب چ زندگی پہ گزرتی ہے اسی انسان ہاں ساڈا بھی دل کرتا ہے حت المقدور اسی کوئی نیازاں لے کے صرف اڈ نہیں جانا کدھر آخر یہ مولا دا لنگر ہے مولا دی نیاز ہے انہاں دی جوتی دا صدقہ کھانے ہاں تو ان شاء اللہ جتوں تک ہو سکے الحمدللہ میں خمس بھی ہر صورت کوشش کرنا ادا کراں زکات بھی ادا کراں تو اس تو بعد اتنے میں عرض کیتی ہے پھر بھی میں تابع ہاں جس قدر ہو سکتا ہے 2 مجلساں کسی ایسے بندے لیکن ایک گل ضروری ہے ایک بندے میں آخیا سی بھائی میری مجلس مفت پڑھ دے میں آخیا میں پڑھ دیاں گا کنے کنے پڑھنا ہے ہو سکے ایک توں تو ایک عبدل کی سمجھ آ گئی جی گل بس اینی گل ہی کافی اگر ہیلیکاپٹر تے بہ کے سفر کریے نا پاکستان تے ہندوستان پورے ورلڈ دا تے 3 علاقے میں فوکس کیتے ہیں جتھوں میں اندروں ڈرنا اندروں جتوں میں ڈرنا نا شیخو پورا حفظ آباد تے منڈی باؤٹ یہ چودھری نے 3 ضلع اندروں میں ڈرنا تے تسی تے خیر مار بھی لیندے ہو نا موریاں دا کر لوڑ پوے تے اگو غلطی شلتی ہوئے تے بندے تے منہ چھو نڑا دے تسی لے تے شتر تے او میں 3 ضلع تو ڈرنا اندروں شیخو پورا حفظ آباد تے منڈی باؤٹ دی کوئی گل نہیں غلطی تو کسے نوں مار بھی لیندا گھبراندے کیوں جڑا غلطی کرے اپنا بندہ کوئی ایسی گل گال بھی کر لیتی ہے تفا تروڑی مار لیتا کوئی ایسی گل نہیں 3 ضلع تو میں اندروں ڈرنا اے بےزتی تو پی کھورے ہوں خدا جانے اتنے جا کے کی بنتا شیخو پورا حفظ آباد منڈی باؤدین سارے ورلڈ انگلینڈ پا کے وچے ڈنمارک پا کے میں گل پہ کر اس واسطے کہ تسی مہربان ہو وڈے لوگ ہو چودھری لوگ ہو اندروں ڈرتے رہنے ہاں وہ ڈرتے میں بیٹھا رہا لگا سا میں دلوں بچوں گرمی کھان پر ہو گرمی مک جاتی ہے اتنے سلوات پڑھو ایک بار سلوات
शाह जी चलो मौजूद ने तुसी मंडी च। मेरे सरदार सारे मेहरबान सदा ते उजाम मौला तुहानू हिफ्ज़ो अमान च रखे। मैं मुख्तसर ड्यूटी जिहड़ी मेरे दिल च आई है मैं ओह देने च बजाय हुक्मां दे। हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम दा एक फरमान मेरे मौला ने एक फरमान है उस फरमान के तहत मैं थोड़ी जी ड्यूटी देनी चाह। फरमान मेरे मौला का सादिक आले मोहम्मद इरशाद फरमाते ने कि हमें पसंद वो बंदा है, हमें पसंद वो शख्स है, हमें पसंद ये हमें बिच मुस्तफा भी आते हैं, इस हमें बिच मादी अलैहि सलाम भी आते हैं, इस हमें बिच हजरत अब्बास भी आते हैं, इस हमें बिच हजरत अली अकबर भी आते हैं। पूरे खानदान वालों जो ये गल करते ना हमें उन्हें चो निकलता कोई नहीं। ये सारे के सारे वो ही लोग ने जो बेऐब दुनिया से आए हैं लोगों को हिदायत करना है। ये फरमाते ने हमें हजूर ने फरमाया हमें वो शख्स पसंद है जिसका अमल उसके अकीदे के मुताबिक। ये मौला ने कोई अंगूठियां नहीं दसियां, इस मौला ने कड़ी नहीं दसी, मौला ने कोई अमामा नहीं दसिया, मौला ने कोई टोपी नहीं दसी, मौला ने कोई खास लिबास नहीं दसिया। मौला ने एक क्यास की गल की है लिबास नहीं, क्यास खालिक फरमाया मेरे इमाम फरमाते ने कि हमें पसंद वो शख्स है जिसका अमल उसके अकीदे के मुताबिक हो। यह बहुत बड़ी बात है, अकीदा कुछ है और अमल कुछ है। वह कुरान जरा ना रखे उसका सख्त है वह मैं अर्ज कर देना। इस वे बड़े जहाँ बंदे इस तरह ने साढ़े भी असी भी कई बार इस तरह हो जाने अल्लाह सू बचाए और अपने इमाम की पसंदीदा शख्सियत बनने की तौफीक अदा करवाए। बहुत ज्यादा लोग ने मसलन वे वे जिन्हें बंद ने या अल्लाह मदद उन्हें गड्डिया टंग के लाए है या अल्लाह मदद अकीदा है, अकीदा या अल्लाह मदद ना। मेरे इमाम फरमाते ने हमें पसंद वो है जिसका अमल उसके अकीदे के मुताबिक हो। ये जेडे बंदे या अल्लाह मदद तो तंग आए ने मैं हैरान हो गया पर या अल्लाह मदद भी लिखे है ते अमरीका के चौड़े भी की इनू ही आंदने अमल और है अकीदा। शाबाश तुहाडे जमन जे मदद नहीं मंगी, नहीं मंगी तो हजरत अली को नहीं मंगी, तो जे मंगण ते आए ने तो जिन्होंने तहारत का पता नहीं उन्होंने को मंग लिया, जिन्हों परीदा को मंगण की आदत पै गई हो भी या अल्लाह मदद कह सकते। अजीजा ने ग्रामी कदर अकीदा अमल अमल अकीदा जिदा अकीदा अमल के मुताबिक अमल अकीदे के मुताबिक हो इमाम वह बंदा पसंद है। मैं अकीदा मिसाल ना दो चार रस कर लगा। पहली मिसाल देना खालिक फरमाद ने बलाओ अन्नहुम इज़्ज़लमु अनफुसहुम मेरे हबीब इन लोगों से कह दो अगर ये अपनी जानों पर जुल्म कर बैठे यानी गुनाह कर बैठे। हो सकता है गुनाह कर एडा रहीम तो करीम है, गुनाह गारा नाल गल पिया करता है। एक तो वह दसिया कि चंगे काम करोगे तो मैं कि जजा देंगा, उस सिर्फ ये नहीं दसिया कि मैं जन्नत हूरा तुहाडे वास्ते रखियां। अगों फरमांदा जिहड़े गुनाह कर बैंदे हो कोई नहीं है तो मेरे बंदे ही हो ना कोई नहीं, अगर तुहाडे कोलो वादा काटा हो जाए खालिक फरमांदा मेरे हबीब जाऊ का इनसे आप कह दीजिए कि वो तेरे पास आ जाए, जो गुनाह कर बैठे वो तेरे पास जाऊ का तेरे पास आ जाए, तेरे पास किसके पास मुस्तफा के पास तेरे पास आ जाए, फस्तग़फिरुल्लाह और अल्लाह से माफी मांग ले। आए तेरे पास माफी किसे को मंगनी है, गुनाह जो अल्लाह का किया तो माफी भी शायद किबला अल्लाह को मंगनी। अच्छा आउन तेरे जाऊ का आए तेरे पास फस्तग़फिरुल्लाह और माफी अल्लाह से मांग ले। अच्छा माफी अल्लाह को मंगनी है मुस्तफा को जान का मतलब की खालिका गुनाहगार असी तेरे हाँ असी बंदे तू साडा अल्लाह असी मखलूक तू खाले वादा काटा हो गया तो माफी तेरे को मंगनी है उधर जान का मतलब की है। खालिक फरमाया इस तरह दल्ला न कर अगर मैं सीधिया सीधिया माफिया दे लग पा लोग तो सहारा के प्यो का बुआ ही भूल जाते सदक जावा सर उठाओ जी। एदा मतलब यह अकीदे में गल शामिल हो गई जाओ का वो तेरे पास आए, तेरे पास आए। शाह जी तशरीफ फरमा रहे इंतहाई मोहतात शायरी करते हैं। मैं कुछ शायरों को समझना जेड़े मोहतात करते हैं और मैं अक्सर अंदा रहना ये जेड़ा अल्लाह फरमाया जाओ का वो तेरे पास आ जाए अल्लाह से माफ़ी मांग लें, वस्तग़फिर लहुम अर्रसूल और रसूल भी उनके लिए शफाहत करे, उनके लिए अल्लाह से कहे कि चलो इनको जाने दो
अल्लाह फरमाता फिर लवजदुल्लाह तवाबन रहीमा, फिर ये लोग मुझे तवाब भी पाएंगे और रहीम भी पाएंगे। ये जिन्होंने तवाब ते रहीमे का रौला बने है ना, मुहम्मद को ना आइए ना वो तवाब बनता है ना वो रहीम बन। यदा मतलब है नबी का वसीला पाना पाएगा ना जी। एक गल मैं बड़ी जरूरी करना चाहना, इतने दो गल मैं महसूस कीतिया ने, मैं जिथे किबला शाह जी जिथे मैं मरीसा पढ़ रहा फजाइल दियाँ मुसाइब दियाँ उत्थे मैं चाहना कि जो मेरे बस से उत्थे मैं इसलाही पहलू इस तौर थोड़ा थोड़ा नाल रखा, साड़ी इसलाह भी नाल नाल होंदी रहे। ये बड़ी जरूरी गल है क्योंकि और सा किबला जरिया कोई नहीं, जरिया सोए मजलिस तो होर कोई नहीं, इतने असं कट्ठे होंने इतने कोई गल कर सकते हैं। इसलाही पहलू ये भी हजूर कि खालिक ने रसूल अल्लाह के दरवाजे तक बंदे लियांदे ने, खालिक ने इत्थे आओ तो मेरे को माफ़ी मंगो, आना इत्थे जे तो माफ़ी मैं ही देनी है, मैं कर देंगा माफ़, तवाब भी हाँ रहीम भी हाँ, तौबा भी कबूल करना तो रहम भी करना, रौला ही कोई नहीं, लेकिन जाओ का आना उन्हें तेरे को। कभी भी ना समझना भी अल्लाह कला माफ़ नहीं कर सकता, जरा तो ध्यान रखना है। तौहीद जी है ना जी, जिनी मजबूत मजहब तशय्यो चे इतना अकीदा है, तौहीद किसी का मजबूत है ही नहीं। होया ये वे भी साडे शायरां ने थोड़ी जी ध्यान नहीं रखिया, तो गल् ऐसा लिख छड़िया ने भी उन्होंने जी तौहीद है ना साडा मजहब बयान करता वो थोड़ी जी डैमेज होंगी। अकीदा है तौहीद, तौहीद नहीं अकीदा है तौहीद, जिमें सानू आयमा दस्या उमें दसना चाहिए। रसूल अल्लाह के दरवाजे तक अल्लाह बंदे लेंदे ने, इत्थे आओ तो माफ़ी मेरे को मंगो। ये अल्लाह नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, ये ना सोचना कि अल्लाह कला माफ़ नहीं कर सकता। अगर अल्लाह इंज ना आखे तो अहमियत मुहम्मद लोगों को नज़र नहीं आ, अहमियत रसूल दसन वास्ते ऐसा आख है कि मेरे नबी की इस कायनात अहमियत की है कि जरा ये को ना आवे उन्होंने तो मैं माफ़ी देने वास्ते भी तैयार नहीं। इस वास्ते कि कुल हो वल्लाहु अहद, मेरे हबीब कह दो इनसे कि अल्लाह एक है, इहदा मतलब है जिन्हें अपनी तौहीद दे तो बगैर तेरे तक नहीं पहुंचाए तेनू माफी उहदे तो बगैर कैसे दे देगा। ठीक है जनाब, मैं दो गल्लां महसूस कीतियां। एक तो यह महसूस किया है भी जरा काजी साहब ने शेर पढ़िया कि काबे में शगाफ बार बार कौन करे, इसलिए अल्लाह ने बनाया ना दूसरा अली कि काबे ने शगाफ बार बार कौन करे, ये अल्लाह की सुस्ती जापदी। तुझो नहीं फरमाई एक बार बंदा कपड़े शपड़े पा के जाए किसी के नाल कचहरी तो फिर आके कपड़े ला के फिर लभ्या जाए तो फिर बंदा आके एक बार फिर चल तो आंदा मेरे को नहीं कपड़े पाए। तुझो नहीं फरमाई सीधी गल भी कहली है ना थोड़ी जी कहली है, मैं हूं फिर कपड़े पाव। साढ़े पिंड एक बाबा हों माछी ओरी दुकान होंगे सी, किसे आके आखना बाबा जी रंग तो दे आज कपाही रंग अठ सेवियां लोग पाते उस बुकड़ मार के बैठा हों साल उस आख्या मैं हूँ इतों उठा तो आओ डब्बा ओनू तो लां तो वह लिया के थले तरह तो चमची नाल मैं उतला जरा टक्कर है वह पुटा तो फिर कागज फड़ा तो बिच इन्ना कपाही रंग पा टगे ओदी पुड़ी बना तो फिर डब्बा रख जा बंद करके तो एक तो टगा देना तू किधरों और लीला जा। दुकान तो फिर चल ही गई सी जो हर बंद मिसरा यदा मतलब है कहली है ना तो मैं हूँ उठा मैं हूँ करा ये कोई तौहीद की कहली जापती है भी अली तो मैं होर बना दया हूँ काबे च शगाफ बार बार केड़ा करे ये गल गलत है वह करता ही नहीं अली तो बगैर ये नहीं गल भी अल्लाह एवं आ छड़िया मैं फिर एक बार करा ये अल्लाह की कहली नहीं इज्जत है अली तौकीर है अली अजमत है अली ये वे कि किसी और वास्ते शगाफ वो करता ही नहीं करता ये कहली नहीं। एक शाह जी ने शेर पढ़िया ये भी बड़ा पुराना शेर है कि रब घरों शरीक ना कढ़ सकिया, घरों शरीक ना कढ़ सकिया यह मतलब माड़ा सी रब घरों शरीक ना कढ़ सकिया। जो शायर लिखी है मैं भी माड़ा मोटा शायर हाँ पंजाबी का मैं छड़ गया वो छड़ गया मैं किसी दौर शायरी की थी वो मैं गुफ्तगू बहुत लंबी चौड़ी नहीं करनी चाहता लेकिन मैंने इन्ना पता है भाई ये काफ़ी अरदी फिटिंग किमें हो सकती वो मैं फिटिंग कर ली इस तरह भी हो सकता सी जरा रब घरों शरीक ना कढ़ सकिया इंज लगता भी अल्लाह इन्ने नौज़ु बिल्लाह इन्ने जोगा नहीं सी अली आए तो फिर सफाई हुई सी। ठीक है ना ये गल्लां वो ने जिन्हां दे क्लिप्स कढ़ के ना छोटे छोटे ते वो वखा के ना बच्चियां नूं खुद कुछ हमला वास्ते तैयार करते हैं भी इन्हां दा ये ईमान जे
ਤੁਸੀਂ ਗੌਰ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ।